नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, हम आजकल या सदियों से देखते आ रहे हैं कि लोग खर्राटे लेते हैं और ऐसा खर्राटा लेते हैं कि बगल वाले की नींद हराम हो जाती है। खर्राटे क्यों आते हैं, इसका ग्रह का क्या कनेक्शन है, आइए मैं आपको बताती हूँ और इसका उपाय भी बताऊँगी। लेकिन दोस्तों, जानने से पहले आप सभी लोग हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट ज़रूर करें। कमेंट में जय माँ लक्ष्मी लिखना ना भूलें। अब आइए जानते हैं। शनि जब हमारे कुंडली में 12वें भाग में बैठा होता है, सिंह राशि में, तब अक्सर ऐसा होता है। उपाय क्या करें? एक गिलास या कटोरी लें, उसमें गंगा जल डाल दें, एक चुटकी हल्दी डाल दें और एक तांबे का सिक्का डाल दें। तांबे का सिक्का डालने के बाद अनामिका उंगली में, जिसे सूर्य की उंगली कहते हैं, उससे आप गंगा जल टच करें और टच करने के बाद उसे आँख के पास, नाक से शुरू करें और आँख तक ले जाएं, दोनों तरफ। यह 11 बार करें। यह तुरंत तो इसका प्रभाव नहीं दिखाई देगा, लेकिन कुछ समय करेंगे, 1-2 हफ्ते, तो आपको इसमें ज़रूर परिवर्तन होगा। आप करके देखें और फिर हमें भी बताएं। इन्हीं शब्दों के साथ विदा लेती हूँ, फिर मिलूँगी अगले वीडियो में। आप लोग करें और लाभ पाएँ। धन्यवाद।